देखो, ये कोई आम खुदाई करने वाली मशीन नहीं है, बल्कि ये जमीन और पानी दोनों में चलने वाली एक्सकैवेटर है। तो आखिर ये मशीन कैसे काम करती है और इसे कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इसके दोनों साइड बड़े बड़े तैरने वाले पोंटून लगे होते हैं जो इसे पानी में तैरने में मदद करते हैं, और ये अपने चौड़े ट्रैक से पैडल मारते हुए धीरे धीरे पानी में आगे बढ़ती है। कई बार इसमें प्रोपेलर की मदद भी ली जाती है ताकि ये पानी में आसानी से चल सके, और इसमें भारी काउंटर वेट लगे होते हैं जो इसे पानी में पलटने नहीं देते। इस मशीन का इस्तेमाल दलदलों, झीलों और नदी के किनारों में किया जाता है।